नमस्कार मित्रों, इससे पहले हम लोगों ने जो क्वेश्चन पे डिस्कस करा वो था मैथिली भाषा का महत्व एवं वैशिष्ट्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने मैथिली भाषा का विविध रूप। ये क्वेश्चन यूपीएससी 2016 में 10 अंक में पूछा गया है। एक बार क्वेश्चन को हम लोग समझ लेते हैं कि क्या पूछ रहा है। मैथिली भाषा का विविध रूप अर्थात मतलब क्या हुआ। मैथिली भाषा जानते हैं, इसके अलग-अलग रूप, यानी कि कभी हम मैथिली को बोली के रूप में इस्तेमाल करते हैं, कभी हम मैथिली को एक मानक भाषा जो कि साहित्यिक भाषा कह सकते हैं उसके रूप में इस्तेमाल करते हैं, तो कभी हम इसी मैथिली को एक मातृभाषा के रूप में इस्तेमाल करते हैं और तब उस मैथिली का एक अलग ही टोन होता है, अलग ही फ्रेम होता है, अलग ही शब्दों का चयन किया जाता है। तो कभी हम इस मैथिली को संपर्क भाषा के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो आइए देखते हैं कि इसका उत्तर किस तरह से होगा। जब हम लोग मैथिली को बोली के रूप में इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है। पहले तो बोली क्या होती है, तो जाहि स्थानीय बोली का प्रयोग व्यक्ति या कोई भी सामान्य व्यक्ति जनमानस जो अपने घर में करता है, जिस भाषा का प्रयोग, उसे बोली कहा जाता है। कोनो देश में बोली के संख्या बहुत होइत अछि, अर्थात बोली बहुत सारा होता है और भाषा जो है कोई एक ही होता है। मैथिली की जो प्रमुख बोली है वो जोल्हा बोली, अंगिका और बज्जिका, छिका-छिकी, ऐसे बोली जो है ये हम लोग इस्तेमाल करते हैं मैथिली की बोली के रूप में। नेक्स्ट जो है वो है मैथिली मानक भाषा के रूप में। तो सबसे पहले मानक भाषा क्या होती है, तो मानक भाषा व्याकरण से नियंत्रित होती है। जैसे अभी इसमें जो लिखा हुआ है ये एक मानक भाषा का उदाहरण है और इसका जो प्रयोग है, उपयोग है, ये शिक्षा, शासन और साहित्य में होता है। उसके बाद मैथिली का प्रयोग हम लोग मातृभाषा के रूप में करते हैं, तो यहाँ भी मातृभाषा थोड़ा जान लेना बेहतर रहेगा। तो मातृभाषा ओ भाषा अछि जे बच्चा अपन माँसँ सिखने अछि, मातृभाषा ओकरा कहल जाइत अछि। मातृभाषा कोनो व्यक्तिके सामाजिक आ भाषाई पहचान होइत अछि। भाषासँ ओकर सामाजिक पहचान होइत अछि जे ओ कोन कबीलासँ आबैत अछि। मातृभाषा सिखैमे, समझैमे आ ज्ञानक प्राप्ति करैमे सरल होइत अछि। लगभग भारतक 7 से 8 करोड़ लोगक मैथिली मातृभाषा अछि। तेसर जे एकर मैथिलीके रूप छल ओ छल संपर्क भाषा। संपर्क भाषा ककरा कहल जाइ छै, जेनाकि हम मानि लिअ हमर मैथिली हमर मातृभाषा अछि और हमर एगो दोस्त जे उड़ीसामे रहैत अछि ओकर मातृभाषा ओड़िया अछि। हमरा नहि ओड़िया आबै अछि आ नहि हुनका मैथिली आबै छनि, तऽ हमरा दुनूके बीचमे जे बाजनाइ स्टार्ट हेतै, जे सम्पर्क स्थापित हेतै, ओ कोन भाषामे हेतै, या तऽ इंग्लिशमे हेतै या फिर हिन्दीमे हेतै। ओहि समय हिन्दी और इंग्लिश सम्पर्क भाषा कहल जेतै। तऽ तहिना ओहि भाषाके सम्पर्क भाषा कहल जायत जे सामान्यतः दू व्यक्तिके बीचमे प्रयोग होइ, जकर मातृभाषा अलग-अलग भऽ सकैत अछि। वर्तमानमे मैथिलीके प्रयोग एहि रूपमे यानी कि सम्पर्क भाषाके रूपमे नहिएके बराबर होइत अछि। तऽ ई छल एकर मुख्य भाग। आब निष्कर्षमे ई लिख सकै छी जे एहि सबक अतिरिक्त मैथिलीके प्रयोग एखन राज्यक कार्यालय आ राजकाजमे नहि होइत अछि, किन्तु भविष्यमे सामाजिक शक्ति और राजनीतिक शक्तिक आधार पर ई अपन स्थान सुनिश्चित कऽ सकैत अछि, से हमसब कहि सकै छी। ई छल एहि प्रश्नक फ्रेमिंग, एकर उत्तर, एकरा एना कऽ कऽ लिखल जा सकैत अछि। बहुत बहुत धन्यवाद।